और अब बात जहर का जिम्मेदार आखिर कौन? पिछले 10 दिनों में कप सिरप पीकर कई बच्चों की जान चली गई, बल्कि यूं कहें कि जहर देकर बच्चों को मार दिया गया। मध्य प्रदेश और राजस्थान में जहरीली सिरप पीने से मौत मामले में अब कार्रवाई तो शुरू हो गई है, लेकिन सवाल यह है कि किसी भी कार्रवाई के लिए हमें हादसों का इंतजार कब तक करना पड़ेगा? देखिए रिपोर्ट। कोई अपने बच्चे के जन्मदिन की तैयारियों में जुटा था। 10 अक्टूबर को मेरे बच्चे का बर्थडे था। अफसोस कि लेकिन वो दिन ही नहीं आ पाया। किसी ने अपने बच्चे के इलाज के लिए खेत तक गिरवी रख दिया था। मैंने जमीन गिरवी रख के पैसा उठाया तो भी बच्चा को बचा नहीं सका। लेकिन सब कुछ उजड़ गया। एक के बाद एक अस्पताल में छोटे मासूम दम तोड़ते रहे और हर परिवार को अस्पताल से मिला तो सिर्फ डेथ सर्टिफिकेट। तो क्या इन मासूमों की मौत हुई है या इनकी हत्या की गई है? क्योंकि जहर देकर मारने को तो हत्या ही कहा जाता है और इन सभी बच्चों की मौत उसी जहर से हुई। यकीन न हो तो उस दवा की रिपोर्ट का सच सुनिए। जो दवाई है उसमें जो सब्सटेंस 1% से भी कम एक्सेप्टेबल लिमिट है, उसमें जो टेस्टिंग हुई है उसमें 48.6% वो सब्सटेंस आया। और जो कि मतलब 48.6% तो मतलब वो किसी भी तरह से वो मतलब इनफैक्ट वो बच्चा क्या अगर कोई बड़ा भी अगर उसको पिएगा तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। तो डेफिनेटली जो मैन्युफैक्चरर हैं उनकी जिम्मेदारी मतलब प्राइमा फेसाई दिख रही है। बाकी फिर इन्वेस्टिगेशन होने के बाद फिर बहुत सारी चीजें खुलेंगी। सुना आपने, वो कंपाउंड जिसे दवा में सिर्फ 1% होना चाहिए वो 50% के करीब मिला। अरे बच्चे तो क्या, इस दवा को कोई बड़ा भी पी लेता तो उसका बचना भी मुश्किल होता। दवा की दुकानों में वो जहर मिलता है और उसे बनाने वाली कंपनी खुलेआम उस जहर की सप्लाई करती है और डॉक्टर साहब के प्रिस्क्रिप्शन में उस जहर का जिक्र होता है, लेकिन जिम्मेदार कोई नहीं। ये सरकार जाने, फार्मेसी डिपार्टमेंट जाने, ड्रग कंट्रोल बोर्ड जाने कि वो क्यों हुआ। आप दवाई बनाने वाली फैक्ट्री से बात करिए, दवाई जो वहाँ पर सप्लाई करते हैं उनसे बात करिए, ना कि डॉक्टर से बात करेंगे। डॉक्टर को क्या मालूम कि कौन सी दवाई। जाहिर है जिम्मेदार कोई नहीं है, क्योंकि हर किसी के लिए जिम्मेदार वो नहीं है। बाकी कोई भी हो क्या फर्क पड़ता है। ऐसी लापरवाही सिर्फ यही नहीं है, दवा लिखने से लेकर इलाज तक और उसके बाद मामले की जांच तक, जिसे जितनी लापरवाही करनी थी